मौसम बदलने के साथ बच्चों में खांसी जुकाम की समस्या काफ़ी ज़्यादा होने लग जाती है। आइए इसको दूर करने के लिए 4 घरेलू नुस्खे आपको बताता हूँ। पहला नुस्खा है, 1 गिलास पानी में 1 चम्मच अजवाइन पानी आधा रहने तक उबालें। इसमें से 2 चम्मच बच्चे को दिन में 4-4 बार पिलाएं। दूसरा नुस्खा है, तुलसी, लौंग, दालचीनी, काली मिर्च व अदरक का काढ़ा बनाकर भी आप बच्चों को दिन में 2 दफ़ा दे सकते हैं। तीसरा नुस्खा है, कच्ची हल्दी को दूध में उबाल लें और गुनगुना ही बच्चों को पिलाएं। और चौथा नुस्खा है, 1 कप पानी में अदरक के टुकड़े उबालें, आधा पानी रह जाने पर इसे 1 चम्मच शहद के साथ दिन में 1 बार या 2 बार ज़रूरत के अनुसार पिलाएं।